हरिओम नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, आज आप विषय हिंदी जोईशू। बराबर विषय हिंदी जेमा पार्ट चार आगना क्लास में मैं तमने पार्ट चार जे छे ये समझावी दीधो तो। बराबर आज पहला हिंदी अपने बारे में तो आना आगळना दसमा पाठ जे चार हतो ए पाठ चार तमने आखो समझावी दीधो तो के अपने बारे में एटले तमारो पोतानो परिचय एना विशे समझावी दीधो। बराबर आजे जे पण थोड़ू घणू छे लखावानू ए तमने लखावी दऊं छुं। पहेलुं छे उदाहरण के अनुसार खाली जगह में उचित शब्द लिखिए। आपणे उदाहरण अहीं तमने आपेलू हशे ए प्रमाणे तमारे बीजा शब्द पण एमांथी जोई जोईने लखवाना छे। जोड़का लखवाना छे पहला सही जोड़े बनाई एटले साचा जोड़का बनाओ। परिचय छे ए परिचय आमां छे लखवानो छे पण तमारे तमारी रीते लखवानो। बराबर जेम आगळना ક્લાસમાં સમજાવી દઉં એ પ્રમાણે હું સીધું અહીંયા જે જોડકા છે ખાલી જગ્યા છે તમને ડાયરેક્ટ લખાવું છું, પરિચય લખાવતી નથી। તમારે તમારી જાતે લખવાનું છે, સમજાવી દીધો છે કે શું લખાય। નામ તમારે પહેલાં સૌથી નામ લખવાનું, પછી તમે કયા ધોરણમાં ભણો છો એ લખવાનું છે, પછી તમે કયા ગામમાં રહો છો એ લખવાનું, તમારા પિતાનું નામ માતાનું નામ, તમે શું બનવા માગો છો, આ 8-10 લીટીઓ લખવાની રહેશે। આમાં છે જ બરાબર, તમારી ચોપડીમાં છે જ, ખાલી તમારે ખાલી જગ્યાની અંદર ભરવાની છે। બરાબર એટલે તમારો એ પોતાનો પરિચય થઈ ગયો। હવે જોઈએ સાચા જોડકા લખો। અહીંયા અવિભાગ કદાચ જોડકાને આપેલા હોય અને તમને ખાલી જગ્યાને રીતે પણ પૂછ્યું હોય તો પણ તમે લખી શકો। બે રીતે કઈ રીતે લખાય તમને હું સમજાવું છું। પહેલા જોડકાની રીતે જોઈ લઈએ, પહેલા અ વચ્ચે ઉત્તર જવાબ, અહીંયા પહેલું છે પિતા બીજું છે ભાઈ चाचा मामा दादा। अहीं एक नंबर भाभी, बे नंबर छे दादी, મામી, માતા, ચાચી। તો જો અહીંયા હવે જોડકા લખવાના છે, પિતા તો શું આવશે માતા, ભાઈ તો ભાભી, ચાચા તો ચાચી, મામા મામી, દાદા દાદી। સહેલું છે બરાબર, એટલે દરેકને ખ્યાલ
હશે અને આ પિતાની સામે માતા તો માતાની સામે કયો નંબર છે ચાર નંબર ભાઈ તો ભાભી એક નંબર ચાચા તો ચાચી પાંચ નંબર મામા તો મામી દાદા દાદી બરોબર હવે કદાચ આ રીતે જોડકાની રીતે ના પૂછાય અને આવી રીતના પૂછાય કે ઉપર લખેલું હોય પિતા પછી અહીંયા સામે ખાલી જગ્યા લખેલી હોય અહીંયા ખાલી જગ્યા કરેલી હોય અહીંયા લખેલું હોય ભાભી અહીંયા પછી લખેલું હશે ખાલી જગ્યા દાદા અહીંયા લખેલું હશે મામા અહીંયા ખાલી જગ્યા અહીંયા ખાલી જગ્યા અહીંયા ચાચી બરોબર અહીંયા લખેલું હોય મોસા અહીંયા ખાલી જગ્યા આપેલી નાના અહીંયા ખાલી જગ્યા કદાચ આ પ્રમાણે પણ જોડકાની રીતે ના પૂછાય આવી રીતે પૂછ્યું હોય તો પણ ખ્યાલ આવે કે પિતાની સામે શું લખવાનું છે બરોબર પિતા તો માતા પછી આ બાજુ ખાલી જગ્યા આપી છે ભાભી લખેલું છે તો આપણે આગળ શું લખાય ભાઈ લખવાનું આગળ ખાલી જગ્યા આપી છે પાછળ લખ્યું છે દાદા તો દાદા લખેલું છે તો આપણે શું અહીંયા લખી દેવાનું દાદી મામા લખેલું છે ખાલી જગ્યા આપે છે તો શું લખવાનું મામી ચાચી લખેલું છે ખાલી જગ્યા આગળ આપે છે ચાચી લખેલું છે તો ચાચા લખવાનું મોસા લખેલું છે તો મોસી નાના તો નાની ખ્યાલ આવી ગયો એટલે આ પ્રમાણે જોડકા ના પૂછ્યા હોય અને આ રીતના ખાલી જગ્યાની રીતે આ રીતના પૂછ્યું હોય તો પણ તમે લખી શકો અહીંયા લખીએ પિતા તો માતા ભાભી તો ભાઈ દાદા દાદી મામા મામી ચાચી ચાચા મોસી પછી નાના તો નાની બરોબર ખ્યાલ આવી ગયો દરેકને એટલે આવી રીતે જોડકા ના પૂછ્યા હોય અને ખાલી જગ્યા પૂછ્યું હોય તો પણ તમારે લખવાનું હવે આગળ બીજી ખાલી જગ્યા લખાવું છું પહેલી ખાલી જગ્યા છે અરુણા ચોથી કક્ષા મેં અરુણા ચોથી કક્ષા મેં પછી ખાલી જગ્યા આપેલી હોય કૌંસ આપ્યા હોય કે ના આપ્યા હોય તો તમે અહીંયા લખી શકો કે અરુણા ચોથી કક્ષા મેં પઢતી હૈ પઢતી બરોબર છોકરાનું કંઈ આગળ નામ હોય તો શું આવે પઢતા અહીંયા અરુણા છોકરીનું નામ છે એટલા માટે પઢતી આપી ખ્યાલ આવી ગયો તો અહીંયા લખીશું પઢતી બે નંબર
નંબર ની એકમાં જગ્યા છે લડકા ખેલ પછી ખાલી જગ્યા કૌંસમાં રહે હે રહે હે રહા હે બરાબર તો રહે હે આવશે કે રહા હે આવશે તો લડકા ખેલ રહે હે એવું આવે ના તો લડકા ખેલ રહા હે તો શું આવશે રહા હે લડકા ખેલ રહા હે એવી જ રીતે ત્રીજા નંબરની જગ્યા છે મે माता पिता का आदर पची खाली जगह कौंसमा करता हूँ करती हूँ करता हूँ अथवा तो करती हूँ करते हैं तो यहाँ त्रीजी खाली जगह में मैं माता पिता का आदर पची खाली जगह कौंस में करता हूँ के करते हैं तो के मैं माता पिता का आदर करता हूँ तो आवशे मैं माता पिता का आदर करता हूँ करते है आवे नहीं करता बराबर अरुणा चौथी कक्षा में पची खाली गया तो के पढ़ती पढ़ता ने कौंसमा पढ़ती बनने छे तो पढ़ती आवे लड़का खेल पछी खाली गया रहा है कि रहे है तो के रहा है मैं माता पिता का आदर पछी खाली गया करता हूँ के करते है अगर बीजी खाली गया छे खाली गया लड़की हूँ खाली गया लड़की मेरी खाली जगह लड़की हूँ मैं के मेरी तो मैं लड़की हूँ एवं आवे ने मेरी लड़की हूँ एवं आवे ना तो शू आवशे खाली जगह मैं लड़की हूँ अगर खाली गया पिता किसान है तो कौसमा मेरे मतलब मुझे से मेरे के मुझे तो खाली गया पिता किसान है मुझे पिता किसान है वो आवे ना मेरे पिता किसान है सो से मेरे पिता किसान है खाली जगह मैं यहाँ रखी सो मेरे छठे नंबर ने खाली गया थे खाली गया माता घर काम करती है माता घर काम करती है कौंसमा मेरी
मेरी के मे शू आवशे खाली जगह माता घर काम करती है मैं माता घर काम करती है वो आवे ना आवे तो शू आवे मेरी मेरी माता घर काम करती है तो यहाँ खाली जगह माँ लखीशु मेरी सातवा नंबर ने खाली गया छे खाली गया खेलना अच्छा लगता है खाली गया खेलना अच्छा तो यहाँ लखी दू मेरे के मुझे से खाली गया मां खाली गया खेलना अच्छा लगता है मेरे के मुझे तो के मुझे खेलना अच्छा लगता है मेरे आवे नहीं बरोबर मुझे खेलना अच्छा लगता है मुझे बरोबर आ तुम्हारी खाली गया सात खाली गया छे कौंस आपेला छे कौंस ना आप्या होय तो पण तमे लखी शको पहली खाली गया छे जोई लो एक वार अरुणा चौथी कक्षा में पछी खाली जग्या है पढ़ती के पढ़ता तो शू आवशे अरुणा चौथी कक्षा में पढ़ती है बीजा नंबर ने खाली गया छे लड़का खेल पछी खाली जग्या रहे है कि रहा है तो लड़का खेल रहा है त्रीजा नंबर जे मैं माता पिता का आदर पछी खाली जगह करता हूँ के करते है तो के करता हूँ खाली जगह लड़की हूँ मैं के मेरी तो के मैं लड़की हूँ बीजे जे खाली जगह पिता किसान है मेरे के मुझे तो मेरे पिता किसान है त्रीजा नंबर पांच नंबर छ नंबर नहीं खाली गया माता घर काम करती है तो मेरी के मैं तो के मेरी माता घर काम करती है खाली गया खेलना अच्छा लगता है मेरे के मुझे तो मुझे खेलना अच्छा लगता है बरोबर तमने आ खाली जगह लखाई हवे रिश्तेदार विषे तमने लखावी दऊ सूचना रिश्तेदार विषय ने छे हमारे रिश्तेदार रिश्तेदार में जब मैं तुमने आगर समझाई थी कि जे पिता के पिता हो याने सु कहवाय तुम्हारा पप्पा ने तुम्हें सु कहो छो तो पिता के पिता को दादा कहते तो यहां लखी सो यहां हमारे रिश्तेदार पिता तो शू कहवाई
त्यार पछी छे पिता की माता। पिता की माता भाई पिते पिता के छोटे भाई। पिता के छोटे भाई पिता की बहन। पांच नंबर छे माता के माता। छठू छे माता के पिता। माता के भाई। माता की बहन बरोबर। आठ छे रिश्तेदार लखीए पहलू पिता के पिता लख्यू हो तो आप शू लखी तमारा पप्पाना पप्पा पप्पाना पप्पा ने शू कहेवे छे दादा दादा कहीए छे ने एटले अहींया लखीशू पिता के पिता को दादा। प्रश्ननी रीते पण पूछ्यू होय तो पण तमे लखी सको के पिता के पिता को क्या कहते है तो के पिता के पिता को दादा कहते है। एवी रीते पूरा वाक्यमां प्रश्नना जेवा पूछ्या होय तो पण तमे लखवानुं। हवे पिता की माता तो के पिता की माता को क्या कहते तो के पिता की माता को दादी। शू कहेवाय तमारा पप्पानी मम्मी तो पप्पानी मम्मी ने शू कहे दादी कहीए छे ने तो के पिता की माता तो के दादी। पिता के छोटे भाई तमारा पप्पा थी नानो भाई होय एने शू कहे तमे काका कहो छो ने तो हिंदी में शू कहवा चाचा। हिंदी में शू कहवा पिता के छोटे भाई को चाचा। गुजराती में काका कहिए छे हिंदी में शू कहवा चाचा। पिता की बहन जे पप्पा की बहन होने शू कहिए छे अपने फई फई कहो छो ने फईवा अथवा तो फई तो एने हिंदी में शू कहवा पिता की बहन। फई ने हिंदी में शू कहवाय बुआ। शू कहवाय छे बुआ। फई ने हिंदी में बुआ कहवाय बरोबर। पिता की बहन तो के छे बुआ। माता के माता तमारा मम्मी ना मम्मी शू कहवाय। पिता के पिता को दादा तो के माता को तो शू कहवाय नानी। माता के माता तो के नानी। माता के पिता तमारा मम्मी होय एना पप्पा तो एने शू कहेवाय छे नाना। माता के पिता तो के छे नाना। माता के भाई तमारा मम्मी नो जे भाई होय एने शू कहीए छे मामा। मामा कहो छो ने तो पिता माता के भाई मामा। माता की बहन जे तमारी मम्मी नी बहन होय ने शू कहीए छे मौसी। शू कहीए छे मौसी तो के माता की बहन मौसी बरोबर। ख्याल आवी गयो आ रिश्तेदार लख्या आपणे जोई लईए एकवार। पिता के पिता दादा
पिता की माता दादी, पिता के छोटे भाई चाचा, पिता की बहन बुआ, माता के माता नाना नानी, माता के पिता नाना, माता के भाई मामा और माता की बहन मौसी। बराबर आ तो अपने पाठ में पाठ चार में जोयो। हवे तमने तमारा विषय कयो होय के मेरा परिचय इसके बारे में अथवा तो तमारे एवं पूछ्यू होय अपनी सखी अथवा तो अपने दोस्त के बारे में पांच छ शब्द लिखी, पांच छ वाक्य लिखी। एवं तमने कयू होय के तमारे तमारी सखी अथवा तो तमारे आपके दोस्त के बारे में पांच छ वाक्य लिखी तो तमे लखी सको के हम चौथी कक्षा में पढ़ता है, उसे क्रिकेट खेलना बहुत ही प्रसन्न है, वह हमेशा स्कूल जाता है, वह अच्छा मित्र है, वह उसे कविता गाना अच्छा लगता है, वह बड़े होके शिक्षक बनना चाहता है। बराबर तो आ रीता तमे पांच छ वाक्य तमे एना विषे लखी सको। बराबर तमारे जाते जे लखवाना होय कोई भी वाक्य एवी रीतना लखी सको, तमारा तमारा विषे लखवाना के तो पण एवी रीतना लखाय अने तमारा मित्रना विषे कीधुं होय तो पण तमे एवी रीतना लखी शकशो। बराबर आपणो अहींया आ पाठ छे ए पूरो थई गयो। पाठ ચાર જે છે અપને બારે ને તો તમને આ રિશ્તેદાર ખાલી જગ્યા એવું બધું તમને લખાવી દીધું છે, બાકી તમને પરિચય વિશે પૂછાય તો તમારી જાતે તમારે લખવો પડે। એટલે પરિચય જે છે એ પરિચય તમારે જાતે જ લખવાનો હોય એટલે એવું લખાવવાની નથી, પણ પૂછાય તો તમે કઈ રીતે લખો એ સમજાવી દીધો। બરાબર તો હવે પછીનું જે છે એ આપણે આગળના તાસમાં જોઈશું। આપણો આ પાઠ જે આજે છે એ પૂરો થઈ ગયો।